बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताज़ा तरीन मौसम की ठंडी ठार ख़बरों के साथ पाक वेदर इन्फो में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, शहर कराची के अगर मौसम का जायज़ा लेते हैं तो जिस्म पर गर्मा गर्म कपड़े और सूप और मेवा जात का इस्तेमाल, इससे नज़र आता है कि शहर कराची में दाखिल हो चुका है ठंडा ठार मौसम। पीर की बारिश ने वाक़अतन शहर कराची के मौसम को बहुत ज़्यादा ठंडा कर दिया है। माहिरीन मौसमियात की अपडेट के मुताबिक ना सिर्फ ये कि मौसम की ठंडक मज़ीद आगे चलनी है, बल्कि इसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा भी देखने को मिलेगा। लिहाजा शहर कराची वाले तैयार रहें। आपको अपडेट करते चलें कि आपने सर्दी से बचाव की तमाम तदाबीर इख्तियार करनी है। अपना, अपने अहल व अयाल का और ख़ुसूसन अपने बुज़ुर्गों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। नाज़रीन, अगर कराची के मौसम का ज़िक्र होता है तो इसमें बारिश का सवाल लाज़मी तौर पे पूछा जाता है। तो आपको आगाह करते चलें कि आइंदा 7 से 8 दिन के दौरान शहर कराची में फिर से रिमझिम की बारिश और मौसम सरमा की एक और बारिश देखने को मिल सकती है। तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत पर नज़र रखिए, अल्लाह ताला से आफ़ियत तलब कीजिए। अल्लाह पाक हमें बेहतर और अच्छे मौसम अता करे जिसमें हमारा कोई नुकसान ना हो। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला अगली अपडेट में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।